Voting for the third phase is going on, and there is large enthusiasm among the voters who have started turning up early in the morning. This is a polling station in Bandipora district. You will notice young and old in queues have turned up since early morning and are exercising their franchise. Now, they have job issues, they have issues regarding their local development, health issues. They want a better infrastructure to happen in their villages. But you will notice that around this polling station that there are long queues of voters who have turned up early morning. There's a large women presence also. And my VJ will also show you that, you know, there are queues all around this particular place. And this is the beauty of democracy, where young and old, men and women have come out in numbers to cast their vote and decide their franchise. The main battle remains between the National Conference Congress Alliance with the Bharatiya Janata Party. Whether the BJP will be able to make their inroads in Kashmir, that will be interesting to see. Many border areas of Kashmir, including Gurez and Bandipora, Kufwara, Uri, are going to polls in these elections. There are several issues that these border areas also have, but an interesting battle that is taking place is between these two parties. The BJP will try to ensure that they're able to retain those seats in Jammu, where they have been able to win year after year, ever since they rode on the Hindutva wave and were able to create inroads in Jammu and Kashmir and form a government. While the Congress is trying their level best, that they're able to provide an alliance with the crucial seats in the Jammu region so that they could maximize their chances being in a position to form any government with the National Conference. Whether or not that happens, that election day will tell, but there is a factor like Engineer Rashid from the AIP, who is trying his level best to influence voters, who has come out of the jail. He is the Member of Parliament from Baramula, and they are trying to ensure that he is able to win from this particular constituency, because these assembly constituencies voted for him in heavy numbers. Whether or not he is able to retain that number, time will tell. But yes, key interesting battle between all the political parties to form any government in the last phase of these assembly polls. Shanwani from Bandipora for CNN News 18. हमारे जो भी इससे पहले हम वोट देते ही रहे हैं, तो वोट हमारा हक है, गवर्नमेंट को इसका ज़ाया नहीं करना है, ये देते ही हैं। लेकिन पहली बार जो आते हैं जनाब, तो इधर नज़र गरीब लोगों को कोई भी नहीं देता है। जहाँ बैठे हैं वहीं बैठे हैं हम। कौन? हमारी नई रोड है, नई पानी है, हमारे को नई बिजली पावर है, नई अस्पताल है और नई स्टोर है जनाब। बहुत बढ़िया दिखते हैं इन चीज़ों की, ये दिखते हैं हमारी दूर होनी चाहिए। जो वोट है, ये तो हमारा हक है गवर्नमेंट को देना, और गवर्नमेंट का हमारे पर नज़र रखना बहुत बड़ा ज़रूरी है। लेकिन जो भी आता है हमारा माइंदा, अपने लिए हो गया काम, तो दोबारा यहाँ नज़र देने के लिए तैयार नहीं है। तो यहाँ पे हेल्थ की सुविधाएं मिलती हैं कि उस तरह से नहीं मिल पाती? जनाब उस तरह से हमें क्या सुविधा, यहाँ गरीब लोग हैं जो, हमारे कोई मजदूरी नहीं है, कोई धंधा नहीं है हमारा, तो फौज के साथ कोई महीना दो महीने काम मिल गया तो मिल गया, और तो कोई धंधा नहीं है, कुछ काम ही नहीं है। नरेगा का कुछ काम आया साल में आ गया थोड़ा बहुत, किसी को वो भी, किसी को मिला किसी को नहीं मिला, सालों के हिसाब से ऐसे ही हो जाता है। महकमे की कोई बात नहीं है, महकमा देता है लेकिन पैसा काम करते हैं पीछे से, कहीं आउट हो जाता है, हमें पूरा वो मजदूरी भी नहीं मिलती, महकमा देता है, महकमे का कोई वो नहीं है, वो बेचारे देते हैं काम, हमारे देते हैं मुलाजमीन, हमारे जो है वो अपने ड्यूटियों पर आते हैं, ठीक ठाक है मामला, ऐसा कोई मामला नहीं। लीडर्स यहाँ पे आए मिलने के लिए आप लोगों से बात? जनाब आए, कुछ आए हमारे से बातचीत किया उन्होंने, लेकिन खाली बात ही चीत किया तो और हमारा मुतालबे जो हल, तो कोई वादा किया है आप लोगों से? नहीं जनाब, अभी तक तो कोई वादा नहीं किया किसी ने, नहीं जनाब, कोई पार्टी भी आई है कुछ नहीं बोला किसी ने आपको क्या करना है क्या नहीं करना है। अच्छा, आप लोगों ने अपनी बात रखी कि हमें क्या? हाँ बिल्कुल, हम वोट का देंगे सर।
आपने क्या क्या बताया उन लोगों को, क्या क्या हमें? बस सीधी जैसे जनाब खड़े हैं सामने ऐसा उनको बोला, हाँ भाई हमारा हक है वोट देना आपको, आगे आपकी मर्जी, जो जीतेगा तो क्या करेगा हमारे साथ क्या नहीं करेगा। जरूरतें हैं जनाब ऐसी जो हम वोट देते हैं, हम 5 साल आज मतलब आज देंगे वोट, हमको हमको दिखाएंगे भाई आपको रोड मिलेगा, आपको बिजली की फैसिलिटी होगी, सब कुछ होगा, मिलता कुछ भी नहीं है। फिर 5 साल तक कोई भी यहाँ हमारे इस इलाके में नहीं आए। हमारे 3 गांव हैं यहाँ से ऊपर, भगवान गांव है, टूटी आजी है, ग्रामा है, उनको बिल्कुल रोड नहीं है। वो जहाँ वो अगर कोई बीमार पड़ गया वहाँ उधर चारपाई लाख पे उठा के लाना पड़ता है इधर, क्यों गाड़ी नहीं है। हमको यहाँ से गाड़ी मिलता है, यहाँ से हम उनको देंगे 1500 रुपये देंगे तो वो हमें टंगडार में छोड़ेंगे जाकर। तो यहाँ जी वहाँ हॉस्पिटल है, तो इधर है हमारी इधर एक मुलाजम, छोटा सा है मुलाजम, दवाई नहीं है कुछ नहीं है, वो क्या करेगा बेचारा, वो तो अपनी ड्यूटी देता है तो, लेकिन दवाई नहीं है कुछ, हमें बहुत प्रॉब्लम है। ये देखो रोड की हमारी हालात देखो, बिजली है 520 रुपये किराया देना पड़ता है, 4 घंटे पावर छोड़ते हैं, उसके बाद कुछ भी नहीं है हमको, बड़ी देखते हैं। अब इलेक्शन तो आता है, हम वोट देते हैं, ये तो हक हमारा देना पड़ता है, लेकिन हमारे साथ कुछ भी नहीं होता, हमारे साथ गलत करते हैं। अब आ जाते हैं, जो भी आता है बोलते हैं हमको आप रोड देंगे, बिजली देंगे, मतलब राशन 5-5 kg राशन मिलता है हमको एक नफर के लिए, तो वो 5 ही kg खाता है एक महीने में, कुछ नहीं हमारा, बहुत बुरा हालात है, कोई तवज्जो नहीं हमारे पर। वो ये लाश कटा हुआ गाँव है, यहाँ कोई आता ही नहीं, जब ज़रूरत पड़ती है आपने कुछ ये काम के लिए वोट, आज मान लो वोट का काम है तो आएंगे वोट ले जाएंगे, उसके बाद अगर और कुछ काम होया तो आते हैं, वाकई कोई भी नहीं इस इलाके में, बिल्कुल ये कटा हुआ इलाका है।